हाँ गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं ये है कैरियर का पैकेज यूनिट। 12-12 टन के दो कंप्रेसर लगे हुए हैं इसमें। और इस मशीन का प्रॉब्लम ये था कि जो है साउंड आ रहा था नीचे हवा में, जो है फ्लो में बहुत ज़्यादा। तो हमने आके जो है अभी मशीन को ओपन किया है और चेक किया, देखा तो जो है बेल्ट बहुत ही ज़्यादा लूज़ थी। तो बेल्ट को हमने अभी टाइट कर दिया है और अभी मशीन जो है आवाज़ बंद हो गई है। और फिर वापस हम इस मशीन को पैक करते हैं और देखते हैं कि अभी साउंड कैसा है और चला के आपको बताते हैं। बाकी जो है ये मेरा चैनल है HVAC टेक के नाम से। आप वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट करिए, बताइए कैसा लगा। और नए नए जो है तरीके बताइए ताकि मैं नया वीडियो जो है आपके लिए बना सकूं। और कुछ आपको ज़रूरत लगे तो अपने हिसाब से सजेशन दीजिए। थैंक यू सो मच।